मीटिंग ताकि इफ वी कैन अपलोड अ बेटर वर्जन लेटर ऑन। चलिए तो यार एक चीज मेरे को आपको जाननी थी, विल गेट द क्रोनोलॉजी क्रोनोलॉजी करेक्ट। तो यू अपियर्ड फॉर क्लैट फॉर द फर्स्ट टाइम इन 2018। यस ओके, तो 2018 में आप यू मस्ट हैव बीन इन योर 12th। सो हाउ डिड दिस डिसीजन कम अबाउट? डिड यू स्टार्ट, आप शुरू से ही क्लैट की तैयारी कर रहे थे या फिर बाद में डिसाइड हुआ आपका? So when I was 11th, I took commerce because I wanted to explore commerce. So I've always been someone who wants to explore more of subject areas. So when I was 11th, I took commerce and I was enjoying the subject, but I didn't know what I want to do later. So it was my sister who suggested me to look for CLAT and look for the what are the subjects. So I went through the subjects of CLAT and I liked the subjects because maths was always my area of interest. So from 11th itself, I did get the idea that I'll do CLAT. And in 12th, I started preparation and I appeared for CLAT 2018. But I couldn't manage, like I couldn't get the rank. I get some 3000 plus, so I couldn't get NLU at that time. And private college option was there, but I decided to take CLAT and give it another chance. So I took a drop and then appeared in CLAT 2019. Okay. So 12th mein you were preparing on your own ya fir aapne did you join some coaching? I joined some coaching, but it wasn't like it was only for guidance purpose, like it wasn't a proper coaching kind of thing. So it was basically me doing all the practice by myself, but I took the mock test and other things from the coaching institutions at that time. Okay, so it was more like jo 12th ka saal tha us pe aapne self preparation hi kara, thoda bahut guidance aapko. Yes. So this is something a lot of us also face a lot of times. A lot of students of ours, they decide in 12th ki 12th mein CLAT dena hai, but kya hota hai ki 12th mein there is also pressure of 12th boards. I'm sure aapke saath bhi wo raha hoga, ye decide nahi kar pa rahe honge ki 12th pe zyada focus karna hai ki CLAT pe zyada focus karna hai. And that perhaps makes all the difference when it comes to CLAT preparation. Ki agar CLAT ko ek saal pure acche se nahi diya, to perhaps usme dikkat aa jati hai ki वहां पे हमारी सही नहीं बैठ पाती। Did this happen to you as well? हाँ, probably it was the mismanagement. Maybe 12th और CLAT का साथ में नहीं हो पाया होगा, तभी ऐसा हुआ। But I also believe कि preparation में इतनी कमी नहीं थी, because 2018 CLAT was also थोड़ा सा infamous because of the technical glitches and all. So I feel कि अगर थोड़ा सा भी properly होता, like 2019 में it was organized very well. Which was very amazing from the CLAT consortium side. So I think sometimes factor ये भी हो जाता है कि उस दूसरे side से कैसा manage हो रहा है CLAT. So it's not always अगर ऐसे इस बार CLAT हुआ अगर कुछ लोगों का नहीं हुआ हो तो don't feel demotivated. Sometimes हो जाता है थोड़ा बहुत ऊपर नीचे। हाँ, तो ये CLAT का थोड़ा हमेशा हर साल का कुछ ना कुछ issues रहते हैं। 2018 में I remember it was extremely infamous because of so many technical glitches. In fact हिसार में एक चीज हुई थी, हिसार हरियाणा, इफ यू यू मस्ट हैव हर्ड अबाउट इट, कि पेरेंट्स इतना गुस्सा हो गए थे कि जिस सेंटर पे क्लैट हो रहा था वहां पे सारे लोगों को बंद कर दिया था उन्होंने, एंड द पुलिस हैज टू कम रिट्रीव द पीपल आउट ऑफ द सेंटर। तो ये भी एक चीज हुई थी हिसार हरियाणा में। उसके बाद तो क्लैट हो गया, क्लैट 20 जो आपने पहला क्लैट दिया था 12th के साथ, क्लैट का रिजल्ट आ गया and you get a all india rank of 3000. I'm sure us samay bhi you must be getting some colleges if not the NLU. Then why did you decide to take drop us samay? What, how did the thought process go? So I think एक जो attachment होता है NLU के साथ हर चीज का, name fame money जो भी कह सकते हैं, तो NLU में वो काफी ज्यादा है as compared to private college. And I also want to say कि अगर if I hadn't taken drop that year and had joined any private institution, I wouldn't have been here giving interviews. Even if I had been giving an interview, no one has been listening to me. So I think that's the fact that is attached to NLUs, that if you are in NLU, people would want to listen to you. So at that time, I also used to listen to a lot of interviews about toppers and I used to wonder what it feels like to be there. So yeah, that was the factor. And also I believe that I had the potential to do better next year. So that's the main reason I took drop. Yeah. Okay. And Nimisha, jab to उस समय व्हाट कॉलेजेस, व्हाट वर योर ऑप्शंस? मतलब जब 3000 की रैंक आ गई तो व्हाट आर द ऑप्शन दैट यू मस्ट हैव एटलीस्ट असेस्ड योर ऑप्शंस कि ये कॉलेजेस मुझे मिल सकते हैं,
या फिर पूरा डिसाइड एक ही बार में कर लिया था कि क्लैट ही देना अगले साल? नहीं, कुछ फैक्टर्स थे जिनका मुझे ऐसा लगा कि अगर जैसे मैंने एमएससीटी या एलिट दे दिया होता तो आई वुड हैव लाइक अ लॉट ऑफ ऑप्शंस रादर देन जस्ट प्राइवेट कॉलेजेस, बट उस टाइम बिकॉज मैंने नहीं दिए तो मेरे पास सिर्फ प्राइवेट कॉलेजेस के ऑप्शन थे, विच वर गुड प्राइवेट कॉलेजेस, आई एम नॉट सेइंग दे आर नॉट गुड, बट इट वाज द फैक्ट दैट आई वांटेड टू गेट इनटू एनएलयू ओनली, सो आई डिसाइडेड टू टेक अ ड्रॉप रादर देन गोइंग टू अदर कॉलेज ऑप्शंस. ऑल्सो क्लैट रिजल्ट केम अ लिटिल लेट, सो आई कुडंट लाइक I also didn't wanted to do BCom वगैरह, but CLAT result came late itself, so colleges were already closed, they were not taking admission, so all these factors led me to take drop, which turns out to be good. Yeah. Okay, and आपने एक और चीज बोली थी कि when your CLAT result came, you also made an analysis कि अभी यहाँ पे improve हो सकता था, technical glitches नहीं आते, तो फिर शायद मैं बेहतर कर सकती थी, तो I want you to take us through that analysis, ताकि क्योंकि यहाँ पे भी बहुत सारे learners होते हैं और उनका उनके पास भी अभी उनका CLAT का score card है और कुछ कुछ subjects हैं उनके पास जिसमें उनको लगता है, तो what were those subjects for you कि इन subjects में आपको लग रहा था कि हाँ improvement possible था या technical glitches नहीं आते तो possible था? So जैसा कि मैंने कहा, maths was my area of interest and it was my strength throughout the year. So I knew ki maths mein I could score amazing. So in CLAT 2019, I scored full marks in CLAT because I knew I would do better. And in 2018, I knew ki maths mein jaisa bhi question hai, I can do it. But because what happened for me in CLAT 2018, the server didn't work for starting 15 minutes. So I got all nervous in starting main, and then it all went throughout the mock and it didn't went well. Even in maths, I couldn't score much, even though it was above average at that time. But I was like, I wasn't satisfied with the marks. So I will say the reason, if I go for the section analysis part, like in 2019, the maths part, logical reasoning part, and legal reasoning part, these three were my strengths. I knew I could do much better in that. So I kept on practicing them rather than just like leaving them for the end. And GK part is quite unpredictable every year, like they can give anything. So I wasn't very confident about GK part. So I don't consider that as my strength. And apart from that, English part is also like average. So I think I worked on my weakness and my average part and kept practicing for my strength part. That helped me in 2019 CLAT. Okay, Nimisha. Yes, Nimisha. So can you also take us through your drop journey? How, so when did you start, jab aapne CLAT ka result aake decide kar liya aap drop lena hai, and this must be happening in May, so May ke baad kya kiya, matlab did you take a break and then start preparing ya fir uske baad immediately afterwards you started preparing? So starting mein to main yahi bolungi, drop year has been the most amazing year of my life till now. तो क्लैट रिजल्ट 2018 आने के बाद आई वॉज वेरी डिसअपॉइंटेड कि अच्छा नहीं हुआ, सो आई स्टार्टेड प्रिपेयरिंग फ्रॉम दिस बिगनिंग इटसेल्फ. आई डिडंट टेक एनी ब्रेक बिकॉज आई वॉज नॉट इन अ मूड टू टेक एनी ब्रेक. आई स्टार्टेड प्रिपेयरिंग, आई स्टडीड एवरी डे, एंड ऐसा नहीं था कि आई ओनली स्टडीड, आई डिड वेरियस एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज ऑल्सो, लाइक रीडिंग नॉवल्स विच वॉज वन ऑफ माई फेवरेट पार्ट. सो from the starting itself, I kept myself motivated, I studied every day, and I also think like taking a break is essential thing, but it also depends upon person to person. Like when I take break, I feel more guilty, so I rather than taking break, I study. So that's my approach towards the drop year. A lot of people take like a month break before starting again, but I couldn't because I was like, karna hai isi saal, karna hai drop year, that's really good. So I did that. ओके, तो आपने बस उसी के बाद चालू कर दी अपनी पढ़ाई. तो एक और चीज मुझे जाननी थी कि एक डाउट और जो लर्नर्स के मन में कई बार आता है, बिकॉज अ लॉट ऑफ यू आर, अ लॉट ऑफ देम आर इन द सेम प्लेस एज यू मस्ट हैव बीन इन योर आफ्टर, राइट आफ्टर योर फर्स्ट क्लैट, एंड दैट इज कि यार इस साल के बाद अगले साल वापस से अगर क्लैट नहीं हुआ तो फिर तो हम कहाँ के कहीं के भी नहीं रहेंगे, तो शुड बी टेक अ कॉलेज ऑन द साइड, कॉलेज भी करते रहेंगे एंड देन वी विल टेक अ ड्रॉप, मीन बाई हम साथ में उसके क्लैट अगले साल दे देंगे. तो व्हाट डू यू थिंक यू विल सजेस्ट टू दोज लर्नर्स, मतलब व्हाट डू यू थिंक इज अ करेक्ट अप्रोच, टेक अ कॉलेज ऑन द साइड और गिव वन फुल फ्लेज्ड ईयर टू क्लैट प्रिपरेशन? So while taking a decision of drop, I consulted a lot of people and they said to me that join a college
like parallel bcom in case you didn't clear, but I had this thing ki mujhe pata tha ki ho to jayega agar ek saal drop diya to, bhale uncertainty hoti hai but thoda confidence khud mein hona is very essential if you are taking drop. Agar aap khud pe bharosa nahi hai to fir kaise ho payega, because it's a big competition and end of the day mehnat sab karte hain, you have to make your own strategies that should work out. So I gave myself a chance to not join any college. In case I didn't clear, then maybe I'll think about it later. But us time pe I had this thing very clear in mind. I am taking drop and I'll make through it a good college. So I think khud mein confidence hona is a very essential thing while taking a drop. A lot of people at that time also were planning to take second drop while I was taking the first drop, and a lot of people were I knew who took the second drop. So that also becomes a factor. Like it's always about yourself ki aap kitna acche se kar pa rahe ho, kaise utilize kar rahe ho. Like I knew a lot of people who took second drop, but they weren't like very serious about it. So it is always a thing ki agar aap bhale second drop le lo, certainty tabhi aayegi jab aap apna pura hard work dalte ho. Or I also feel sometimes ki aisa it might be a cliche ki agar aap jaise backup plan rakh lete ho to aapka motivation thoda kam ho jata hai ki theek hai backup plan hai. तो वो भी था थोड़ा फैक्टर कि नहीं मोटिवेशन कम ही होना चाहिए, सो आई डिडंट टेक एनी पैरेलल यू नो सेकेंडरी कॉलेज, सो जस्ट आई जस्ट केप्ट प्रिपेयरिंग फॉर द क्लैट. ओके, सो यू बर्नड ऑल द ब्रिजेस जिससे ये इंश्योर हो सके कि आप जाना है तो आगे ही जाना है, पीछे कभी नहीं आ सकते. ओके, ग्रेट. उसके बाद जैसे ही आपने ड्रॉप लिया, तो इस ड्रॉप लेने के बाद Were there any time that you regretted the decision? क्या कभी ऐसी phase आई CLAT preparation के दौरान जब आपको लगा हो कि यार अब CLAT preparation सही नहीं जा रही है and मैंने फालतू में ही drop ले लिया, अभी किसी college में बैठी होती? नहीं, drop year was never a regret for me. I enjoyed it thoroughly. Like even if I could go back, I would take a drop again. Like it was completely worth it. Not only because I get NASAL, but because I get to learn a lot of things. Like I learned patience, which was the most important thing, and I know it will remain with me forever. Like patience, पूरे एक साल तक अपने साथ अपने आप को motivate रखना is a big thing which I think I couldn't have got if I haven't taken drop. So I think drop lena is was never my regret, and I make my short plans. Like आज का target ये है, इसको पूरा खत्म करना है, तो ऐसे से करके रोज डे डे करते मंथ हो गए और पूरा ईयर हो गया पता नहीं चला, क्योंकि रोज के छोटे छोटे टारगेट्स रखे और उनको अचीव करने में ही पूरा अपने आप को कंज्यूम कर दिया, ताकि रिग्रेट्स का कोई टाइम नहीं रही क्या है. और उस टाइम में एक्चुअली एक और फैक्टर होता है कि जब आप देखते हो आपके फ्रेंड्स अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज जा रहे हैं उसी टाइम में, भले ही नॉट लॉन्ग में बट इन अदर फील्ड्स एज़ वेल, सो वो थोड़ा प्रेशराइजिंग हो जाता है कि हमारे फ्रेंड्स हैं वो वहाँ पहुँच गए अभी हम यहीं पे हैं, तो कई बार ये फैक्टर भी हो जाता है. तो आई थिंक ऐसे टाइम पे थोड़ा सोशल मीडिया वो हो जाता है जो हमको इन्फ्लुएंस कर सकता है इधर उधर की रिग्रेट हो रहा है ये सब. तो आई डिडंट लाइक मैं ऑफलाइन रही पूरे टाइम, मेरे सोशल मीडिया पर उतना बिल्कुल भी एक्टिव नहीं थी थ्रू आउट द ईयर. उसके बाद जब मुझे कॉलेज मिला वेन आई केम एक्टिव सोशल मीडिया. So what did you do? Did you just uninstall everything and या फिर deactivate? पहले से ही मैं सोशल मीडिया पे थी नहीं, तो मैंने आईडी भी नहीं बनाई. उसके बाद कॉलेज मिल गया था मैंने. ओह ग्रेट ग्रेट ग्रेट. अच्छा, क्योंकि कई बार ये भी होता है, कई बार एक चीज मैं देखता हूँ कि वो मुझे बताते हैं लर्नर्स बहुत सारे कि आज हमने सोशल मीडिया डीएक्टिवेट कर दिया है, चार दिन तक डीएक्टिवेट रहता है, पांचवें दिन बहुत सारी स्टोरीज में देखता हूँ कि बैक टू इंस्टाग्राम. तो वो वाली चीज भी कई सारे लोग करते हैं. जैसे वो लोग नहीं होते जो ऐसे बोलते हैं आज तेरे भाई ने सिगरेट छोड़ दी और बस 4 बजे ये बोला था, 3 बजे उनको आप सिगरेट पीते हुए देख लेते हो पास वाली टपरी. तो ऐसे ऐसी चीजें बहुत होती है ड्रॉप ईयर में. उसके बाद ड्रॉप ईयर में क्या आप खुद को कितना ज्यादा सेल्फ डिटरमिनेंट हो, वो चीज आप अपना पोटेंशियल ड्रॉप ईयर में वो कर पाते हो, एक्सप्लोर कर पाते हो कि हम खुद से कितना ज्यादा एक्सपेक्ट करते हो और हमारी एक्सपेक्टेशन मीट करने की एबिलिटी है हमारे अंदर या नहीं. तो वो ड्रॉप ईयर एक फैक्टर होता है जो आपको दिखाता है कि लॉन्ग टर्म में काफी हेल्प करता है. ओके, उसके बाद ये तो हो गई ड्रॉप ईयर की बातें. उसके ड्रॉप ईयर में मेरे को एक चीज और समझना है कि ड्रॉप ईयर में एक आइडियल स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए. तो अपार्ट फ्रॉम कोचिंग, आई एम श्योर ऑल द लर्नर्स हु टेक अ ड्रॉप एनरोल फॉर अ कोचिंग, वेदर इट इज ऑफलाइन कोचिंग ऑनलाइन कोचिंग, कहीं ना कहीं तो सब लोग एनरोल करते हैं, वो तो पक्का है. उसके अलावा आई एम श्योर कि अ ग्रेट पार्ट ऑफ योर प्रिपरेशन मस्ट बी सेल्फ प्रिपरेशन, क्योंकि कोचिंग में तो फिर इतने सारे लोग ड्रॉप लेकर के आए, सबका तो डेफिनेटली नाल से आप नहीं निकलने वाला. तो यू मस्ट हैव डन समथिंग डिफरेंटली. तो आई जस्ट वांट टू आल्सो टू अंडरस्टैंड कि वो चीजें क्या थी जो आप कंसिस्टेंटली कर रहे थे
and which learners can also emulate in order to get a great CLAT rank. So what I used to do, like starting ke ek do mahino ka explore karne ka hota hai ki kaun si strategy work karegi, kaun si strategy nahi work karegi hamare liye. तो लाइक कई लोग ऐसे होते हैं, मैंने ऐसा देखा कि जैसे फाइव सेक्शंस होते थे 2019 क्लैट तक, तो फाइव सेक्शन में पहले वो पूरा एक सेक्शन कंप्लीट करते थे, फिर वो दूसरे पे जाते थे, ऐसे करके वो वन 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 पूरे फाइव में जाते थे. तो स्टार्टिंग में मैंने इसको यूज करना शुरू करा, बट इट वॉज इन वर्किंग फॉर मी, बिकॉज ऐसा कई बार इसलिए होता है क्योंकि लोग टाइम डिसाइड कर देते हर सेक्शन के लिए कि इसको 10 मिनट्स में करना है, इसको 20 में. तो आई डिड दैट ऑल्सो कि मैंने उसको भी ट्राई करा, बट मेरे साथ ऐसा हो जाता है कि आई गेट बोर्ड आफ्टर लाइक डूइंग 10-15 क्वेश्चंस. तो मुझे ना थोड़ा स्विच चाहिए होता है सेक्शंस में. तो आई डिड, आई नेवर सेट टाइम कि मैथ्स का सेक्शन 10 मिनट्स में करना है, इतना करना है. आई लाइक मैथ्स वाज माय फेवरेट, सो आई ऑलवेज डू इट लाइक पूरा स्टार्टिंग में. उसके बाद लाइक लीगल रीजनिंग में 50 क्वेश्चंस होते थे, तो एंड तक आते आते एकदम ड्रेन हो जाते थे. तो व्हाट आई यूज्ड टू डू, लाइक 10 क्वेश्चन लीगल रीजनिंग के कर लिए, फिर 10 क्वेश्चन और थे. तो ये स्ट्रेटेजी मेरे लिए बहुत वर्क करती थी, बिकॉज जैसे सेक्शन चेंज हो जाता था पूरा एंड वापस आ जाता. तो आई थिंक स्टार्टिंग में ही मुझे समझ आ गया था कि मुझे एक सेक्शन पूरा नहीं करना. तो लाइक 2019 में भी इवन दो पेपर वाज वेरी इजी थी, डुएबल था एक बार में पूरा एक बार, बट आई केप्ट ऑन स्विचिंग बिकॉज वो मेरे लिए बहुत वर्क करता था. इसीलिए आई लाइक मुझे आज भी आता है कि बस 15 मिनट्स एक्स्ट्रा बच गए थे जब मेरा पेपर हो गया था. और उसके बाद मैंने रीचेक भी कर लिया, फिर भी मेरे पास बहुत टाइम बच गया था. आई न्यू कि अब अच्छा कॉलेज मिल जाएगा, बिकॉज आई सो सेटिस्फाइड विद माय performance that day. तो उसी time मुझे realize हो गया था, वो that day was very different for me, like अलग ही दिन था. Even result आने के बाद की भी उतनी खुशी नहीं थी जितना उस दिन CLAT लिखने के बाद रहती कि ठीक है अच्छा गया, तो क्यों का दिक्कत है. अच्छा CLAT ही इतना अच्छा लिखा था कि फिर Yes, so CLAT मतलब इतना तो expected था कि कुछ मिल जाएगा, but उस दिन जो खुद से इतना satisfaction हो कि हमने अच्छा performance दिया, वो सब कुछ था मिल गया उस दिन. तो आई थिंक हमें अपनी स्ट्रैटेजीज खुद ही एक्सप्लोर करके ढूंढनी चाहिए, बिकॉज अगर हम दूसरे की स्ट्रैटेजी लेंगे तो कई बार हम खुद ही फेल हो जाते हैं उसमें, क्योंकि हमारे लिए जरूरी नहीं वर्क करे. तो आई वुड सजेस्ट एवरी एस्पिरेंट टू लाइक टेक 1-2 months, राइट मॉक्स एंड देन फाइंड योर ओन स्ट्रैटेजी कि तुम्हारे लिए क्या वर्क कर रही है. दैट वर्क्स. So you also suggest ki writing mocks is also an essential part of CLAT. So when should one start writing mocks? Shuru mein likh dena chalu karna hai ya syllabus complete karne ka intezar karna hai? Kitni frequency honi chahiye? Starting mein CLAT likhne ka assets to koi matlab sense nahi banega, because kyunki syllabus agar jab tak aapko pata nahi ki kya kaise karna hai to aap demotivate zyada ho jaoge starting mein. To I would suggest ki thoda thoda part at least sabka kar lo, aur mock ke accordingly design hoti hai ki aapne itna part kar liya to itne ka mock test de lo. So I think that works. So after like take 1-2 months, study like whatever you can and then start writing mock. And frequency should be starting mein you should write mocks every 2 weeks. After like 1-2 months, by the time of September, start writing mock every week. And then by the time of January, analyze it, give mock for every section, like analyze your weakness, analyze your strength and like work on them. And then by the time of April, like मैंने तो स्टार्टिंग में अप्रैल के टाइम पे रोज एक मॉक देना शुरू कर दिया था. उसी दिन एनालाइज कर लेती थी, बिकॉज पढ़ने वाला पार्ट उतना उस टाइम तक रह नहीं जाता, पढ़ चुके होते ऑलरेडी. उस टाइम आपको अपनी फ्रीक्वेंसी और मिस्टेक्स पे वर्क करना होता है. तो आई थिंक दैट वर्क कम्स फ्रॉम गिविंग मॉक्स. सो अप्रैल तक तो आपको एकदम स्ट्रेंथ, कॉन्फिडेंस खुद की परफॉर्मेंस में हो जाना चाहिए कि अब कैसा भी पेपर है हम कर लेंगे. सो दैट वर्क्स. ओके, सो यू पुट अ लॉट ऑफ एम्फेसिस ऑन एनालिसिस. तो We all know अभी तक इस इंटरव्यू में कि मैथ्स इज वन ऑफ योर स्ट्रेंथ. तो आई एम अज्यूमिंग कि मैथ अगर स्ट्रेंथ था तो उसका जो भाई होता है लॉजिकल रीजनिंग का, इट मस्ट हैव बीन अ स्ट्रेंथ एज वेल. सो व्हाट वर योर वीकनेसेस? माय वीकनेस वाज बेसिकली इंग्लिश, इन द सेंस कि इंग्लिश में आपको बहुत बार ग्रामेटिकल होता है, कई बार होता है कि आप उस ग्रामर पार्ट को अच्छे से नहीं कैच कर पाओ, तो उसमें हो जाता है थोड़ा सा अनसर्टेनिटी टाइप रहता है. लाइक मैथ्स और लॉजिकल रीजनिंग में यू आर वेरी सर्टेन कि ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे और आंसर आ जाएगा. तो इंग्लिश में थोड़ा वो पार्ट रहता है कि कभी कुछ हो जाता है, कभी एक ही क्वेश्चन के 2 आंसर हो सकते हैं, तो थोड़ा सा उसमें पार्ट अनसर्टेन रहता है. एंड ऑल्सो जीके, क्योंकि जरूरी नहीं अगर उन्होंने बोला करंट अफेयर आएगा तो उसको किस वे में देंगे. तो जीके वॉज लाइक आई वोंट से कि माय स्ट्रेंथ, पहले मैं उसको पढ़ती थी तो आई यूज टू गेट स्कोर अबव, लिटिल अबव एवरेज. बट या सो जीके में मैंने रोज डेली उसको पढ़ा, उसको वर्क करने के लिए, क्योंकि मैं ये नहीं चाहती थी कि जीके पूरा एकदम से छूट जाए, बस स्ट्रेंथ में काम करे. वीकनेस में काम करना इज वेरी इंपॉर्टेंट. So GK mein I was able to in CLAT, I was able to score above average, so I think that makes different. And legal ke bare mein, what about legal? How was it for you?
रीजनिंग में कई बार ऐसा देखा गया है कि क्लैट में क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, लाइक क्लैट 2019 में भी ऐसा होता है, कुछ क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड ही रिपीट हुए थे। तो लीगल रीजनिंग में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आप प्रीवियस ईयर पेपर को एनालाइज करें, क्योंकि वही एक पार्ट होता है जिसमें बहुत ही ज्यादा फ्रीक्वेंसी दिखी गई क्वेश्चन रिपीट होने की। अपार्ट फ्रॉम दैट क्लैट लीगल रीजनिंग उतना डिफिकल्ट नहीं होता है, लाइक उसमें भी बेसिक लीगल रीजनिंग होती है, तो वो हम कर सकते हैं, लाइक थोड़ा सा बेसिक थ्योरी कंप्लीट तैयार कर लिया और उसके बाद प्रीवियस ईयर पेपर्स को अच्छे से एनालाइज करें, सारे मॉक क्वेश्चंस को अच्छे से एनालाइज करें, तो लीगल रीजनिंग डूएबल है काफी। अच्छा निमिषा, एक और चीज जो लर्नर्स अपनी प्रिपरेशन के दौरान फेस करते हैं, स्पेशली ड्यूरिंग द टाइम्स ऑफ दिस पेंडेमिक, कि कभी कभी कुछ ऐसे फेज आता है, कभी कोई ऐसी वीक आती है जब प्रिपरेशन पूरी ऑफ ट्रैक चली जाती है, विच कुड बी फॉर एनी रीजन, फैमिली इशू हो गया, हेल्थ इशू हो गया, बीमार हो गए, तो उसके बाद से एक तो फर्स्टली कि डिड एनी सच थिंग अकर टू यू कि आप कभी बीमार हुए पूरे प्रिपरेशन के दौरान, एक साल इज अ लॉन्ग लॉन्ग टाइम, या कभी किसी भी कारण से डिड यू प्रिपरेशन को ऑफ ट्रैक, और अगर नहीं भी गई हो तो डू यू हैव एनी piece of advice for people jinki preparation shayad is ek saal mein they cannot because of circumstances which are completely unforeseen, agar ek hafte ded hafte do hafte ke liye off track ho jati hai, so how can they regain their strength and start working on the CLAT preparation again? आई थिंक ये अनसर्टेनिटी तो रहती है सबके टाइम, मतलब मेरे को तो कोई फैमिली हेल्थ प्रॉब्लम नहीं हुई थी, बट लाइक फैमिली इमरजेंसी होती रहती है, तो इस टाइम पे आपका फैमिली सपोर्ट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपको फैमिली कितना सपोर्ट करी और टाइम कितना दे रही पड़ने के लिए। तो मेरे साथ ये था कि फैमिली का काफी सपोर्ट रहा, बट इस टाइम पे अगर देखा जाए पैंडेमिक में तो सबके पास अलग बहुत सारी अनसर्टेनिटीज आ चुकी है अब, और सबका प्रिपरेशन भी मोस्टली ऑनलाइन ही हो रहा है और खुद से हो रहा है, सो इस टाइम पे थोड़ा ये हो जाता है कि इस टाइम पे आप खुद के फैमिली से थोड़ा सा फेवर चाहिए होता है कि थोड़ा टाइम दे पढ़ने का, क्योंकि आप सब घर में ही रह रहे हैं कंसिडरिंग दैट। ऑल्सो कि आपको खुद ही अपनी अपना डे प्लान करना चाहिए सुबह से ही कि आप इसको कैसे करेंगे, लाइक फैमिली प्रॉब्लम्स आती हैं उसका तो कुछ नहीं कर सकते, बट उसको डील करना इज ऑल्सो अ थिंग कि वो आपको खुद डिसाइड करना पड़ेगा। इट इज वेरी पर्सन टू पर्सन थिंग, तो जैसे अगर कि आप मैनेजेबल है तो आप अपना डे, अगर जैसे दिन में थोड़ा डिस्टर्बेंस है तो आप रात को पढ़ ले, मैसेज करके अगर कभी दिन में नहीं हो पा रहा तो रात को पढ़ लिया, दिन में सो गया, तो ऐसे थोड़ा मैनेज तो करना पड़ेगा, बिकॉज कॉम्पिटिशन तो नहीं रुकेगा, चाहे कुछ भी हो, पैंडेमिक हो चाहे नहीं हो, कॉम्पिटिशन तो रहेगा, सब पढ़ रहे हैं तो पढ़ना तो पड़ेगा। एक तो ऑनलाइन में प्रॉब्लम ये भी है कि लोगों को पता नहीं चलता है कि प्रेशर कितना है, क्योंकि सब अपने अपने में ही है कॉलेज, अब ऑफलाइन रहता तो कोचिंग जाके पता चलता था कि सब पढ़ रहे हैं, तो ये वाला थोड़ा सा प्रेशर अपने अंदर रखिए कि सब पढ़ रहे हैं तो आपको भी करना है, प्रॉब्लम्स आए तो भी डील करना पड़ेगा कैसे फेस करना है। But Nimisha, I must inform you, at Unacademy Plus, abhi to we have what we have done, we have started giving us new features, jisme we students can form their own learning groups. So ye jo ek issue rehta tha ki offline coaching mein ja karke pata chalta tha where does everyone stand, aur shayad kahin se thoda motivation, thoda dar aur ye sab aata tha. So that is something that we are also ensuring at Unacademy, ki jo offline mein jo advantages the, we are trying to get all of them offline, online. So we are also forming study groups. वहाँ पे app पे you can form your study group, study buddies होते हैं आपके, तो you can track everyone's progress. आपको सबकी progress भी दिखेगी कि किसने कितना पढ़ लिया, कितनी classes attend कर ली, mock में कितना score आ रहा है. So you have that peer pressure वाला thing, which is a positive peer pressure. So at online we have an advantage of reducing all the negative effects of peer pressure or increasing on all the positive effects of peer pressure. So that is something that we are trying to bring to our learners कि come pandemic, come anything, and if they are preparing online, they should have every facility at their disposal, जिससे वो online अच्छे से prepare कर पाए. At the same time, ये तो ठीक है कि familial uncertainty, health emergency, we cannot foresee, और perhaps भगवान करे कि किसी के घर अभी नहीं आए during the year of preparation या even otherwise. But एक और चीज लोगों को परेशान करती है और it gets funny sometimes. यार लेकिन ये तो सब ठीक है, त्योहार तो आने वाले हैं यार, दिवाली आने वाली है, दशहरा आने वाला है, संक्रांत आएगी, पतंग उड़ाना है, उसके बाद हमारे तो बुआ के बेटे के लड़के के शादी है, तो हमको तो 7 दिन उसमें डांस करने भी जाना है, उन सब का क्या करना है? मतलब आप, आई एम श्योर आपके घर पे भी शादी हुई होगी, आपके रिश्तेदारों में शादी हुई होगी, उस समय दिवाली दशहरा तो 2018-2019 में भी आया था, तो क्या करा था आपने उस? सब कुछ स्किप करा, बर्थडे स्किप करे, सारे फेस्टिवल स्किप करे, कुछ भी अटेंड नहीं करा, लाइक इतना तो इसलिए नहीं कर रहा था कि किसी को दिखाना है, खुद से ही ऐसा था कि अभी इधर जाएंगे उसकी जगह बैठ के एक मॉक कर सकते हैं, तो आई थिंक जब तक ये खुद से नहीं आएगा कि ये सब अभी इस टाइम हमारी प्रायोरिटी क्या होनी चाहिए वो आपको खुद डिसाइड करना पड़ेगा, जैसे कि
अगर मुझे पता है कि मैं बर्थडे सेलिब्रेट कर सकती थी, सब कुछ कर सकती थी, बट वो फिर वो मुझे ऐसा लगता है कि मैंने नहीं किया, शायद उस टाइम जो बन लिया हो, एक आध क्वेश्चन मुझे बन गया हो फ्लाइट में, और वही टाइम आप उसको प्रैक्टिस में ऐसे यूटिलाइज करिए, क्योंकि टाइम तो उतना ही है सबके पास और सब थोड़ी ना इंजॉय करेंगे. लाइक आई डोंट नो कि कई लोग होते हैं जो सारे फेस्टिवल्स भी मनाते हैं, सब कुछ करते हैं, बट फिर वो पर्सन की कैपेसिटी पे डिपेंड करता है कि वो कितना जल्दी बाकी टाइम को मैनेज कर सकता है, इतना टाइम को यूज भी करे तो भी इंजॉय में. तो आई थिंक वो रहता है कि मैंने तो इतना कुछ इंजॉय नहीं करा था, बिकॉज मेरा हमेशा से ही था कि इस बार ड्रॉप किया है तो कुछ भी हो जाए इसको निकाला है, उसके बाद जो भी इंजॉय करेंगे. तो आई थिंक उसके बाद काफी इंजॉय किया, सब कुछ किया, तो एक साल का मेहनत तो चलता है, इतना तो सैक्रिफाइस चलता है. अच्छा, तो कुछ इंजॉयमेंट्स भी काफी हो गए. तो वो जो क्लासिक कहावत है थोड़ी सी क्लीशे हो जाती, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है. तो हम ये भी जानेंगे कि जो निमिषा का सैक्रिफाइस था, आई एम श्योर नालसार ने, जब वो नालसार में गई तो वो सारे सैक्रिफाइस वर्थिट हो गए, क्योंकि नालसार में वो सारे फेस्टिवल, अलग अलग फेस्टिवल, और जितने फेस्टिवल शायद इंडिया में नहीं होते सेलिब्रेट, उससे ज्यादा हर महीने नालसार में फेस्टिवल सेलिब्रेट होते हैं. तो विल ऑल्सो आस्क हर की फिर वो जब नालसार में गई तो व्हाट ऑल डिड शी एंजॉय, और कौन कौन से फेस्टिवल में उसने पार्ट लिया. सो दैट कैन सर्व एज अ मोटिवेशन कि ठीक है, इस बार अगर शादी में नहीं गए तो शायद नालसार में डांस करने का मौका मिलेगा. यस निमिषा, इसमें तो काफी अनफॉर्चुनेट रही कि हमसे 6 months रह पाए कैंपस में, बट उन 6 months में भी काफी लाइक 3 fest मेजर फेस्ट थे जो हमने एंजॉय करे. और ऐसा होता है कि हमारे कॉलेज में नालसार में हर मंथ एक डीजे नाइट होती है, विच इज वेरी इंसेंटिव कि इतना पढ़ने के बाद आपको एक मंथ एक दिन पूरा डीजे नाइट के लिए मिलता है. और फेस्ट तो होती है हर मंथ, एक फेस्ट होता है, राजस्थानी फेस्ट हो गया, हो गया साउदी फेस्ट हो गया, तो आप पूरे कल्चर के लिए काफी हो जाते हैं कि आप सारी डाइवर्सिटी काफी ज्यादा नालसार में देखी जाए हर चीज को लेके. तो आई थिंक जितना भी हमने सैक्रिफाइस करा था उसमें एक मंथ ईयर में, वो इतना ज्यादा एंजॉय करा उसके नेक्स्ट मंथ ही, बिकॉज बस 6 months ही रह पाए कैंपस में, तो इतना कुछ एंजॉयमेंट हो नहीं पाया. बट उसके बाद भी जितना हो सका सबने खूब एंजॉय करा, और फेस्ट वगैरह काफी होते रहते और काफी सारे फेस्टिवल्स होते हैं कैंपस में, तो विच इज अ वेरी गुड इंसेंटिव टू कम टू नालसार. सो स्टडी हार्ड एंड कम सर. एंड व्हाट आर द फेस्ट जो अब 6 महीने में जो जो आपने अटेंड करे, कैन यू डिस्क्राइब इट फॉर आवर लर्नर्स सो दैट थोड़ी मोटिवेशन आए. अपार्ट फ्रॉम फेस्ट देयर आर वेरी एजुकेशनल फेस्ट एज वेल, लाइक लिटरेरी फेस्ट व्हिच इज अबाउट एजुकेटिंग, एंड कॉन्स्टिट्यूशनल एंड मीडिया एंड कॉन्स्टिट्यूशनल फेस्ट. सो दीस फेस्ट आस्क स्कॉलर्स एंड गेस्ट टू कम एंड गिव इनसाइट अबाउट द their respective field. So it's not only about ki sab bas enjoy kar rahe hain, apart from that educational fest bhi kafi zyada hote hain, which are very informative. Like IT debate that happens in Nalsar is very good, it's a very India level good debating competition which is organizing this year as well online. So I think not only other unacademic enjoyments, we have also academic enjoyments. So sab kuch mila ke all in all kafi sare fest hote hain, kafi enjoyment. हर दिन कुछ ना कुछ चल ही रहा होता है कैंपस में कि आज ये है, कभी स्पेशल डिनर है, कभी कोई फेस्ट है, तो हर टाइम कुछ ना कुछ चल ही रहा होता है कैंपस में, विच इज वेरी एक्साइटिंग एंड अमेजिंग टू लुक फॉरवर्ड फॉर. ओके, तो ये तो बढ़िया इंसेंटिव है यार, इस बार अगर अपन ने थोड़ी सी भी अगर थोड़े सेक्रीफाइस कर लिए, थोड़ी दिवाली पे कम पटाखे फोड़े, थोड़ी संक्रांत पे अगर कम पतंग उड़ाई, तो शायद हमको ये सब करने का नालसार में बहुत अच्छा मौका मिलने वाला है. उसके बाद निमिषा, वी आर कमिंग टू द क्लोज ऑफ इंटरव्यू. आई विल आल्सो नॉट होल्ड यू फॉर लॉन्ग. आई अंडरस्टैंड दैट यू हैव लॉट्स ऑफ एकेडमिक कमिटमेंट्स एट नालसार, एंड वी आर वेरी ग्रेटफुल दैट यू हैव बीन ग्रेशियस इनफ टू टेक आउट टाइम फॉर अस एट अन एकेडमी. सो वी आर एक्सट्रीमली ग्रेटफुल, एंड ऑल आई एम श्योर ऑल द लर्नर्स आर गेटिंग अ लॉट ऑफ गुड इन्फॉर्मेशन आउट ऑफ दिस इंटरव्यू. कमिंग बैक टू क्लैट प्रिपरेशन, बिकॉज दैट्स वॉट दिस इंटरव्यू हैज बीन फॉर, एंड योर जर्नी इज अ ड्रॉपर टू टॉपर. When your rank came, the final rank, I'm sure उस दिन what was the feeling? मतलब ठीक है, you have already told us कि क्लैट वाले दिन तो बड़ी खुशी हुई थी कि क्लैट का पेपर अच्छा गया, you were sure कि हाँ अब तो अच्छा कॉलेज मिलेगा. लेकिन जिस दिन रैंक आई, आई वॉन्ट यू टू टेक टू दैट फेज. वो जून या मई का महीना रहा होगा 2018 का, 2019 का, I'm sure 2019 के उस मई के महीने में. आई वॉन्ट टू टेक यू, आप कहीं पे होंगे, घर पे होंगे, कंप्यूटर की स्क्रीन के सामने होंगे. वॉन्ट यू टू टेल अस, नरेट अस विद कंप्लीट डिटेल्स, उस दिन कैसा लग रहा था, व्हाट डिड हैपन दैट डे, उस दिन पूरा क्या क्या हुआ, उसके अगले दिन क्या क्या हुआ. सो स्टार्टिंग में तो पूरे टाइम मैं क्लाइंट की वेबसाइट पे लॉगिन कर रही थी, क्योंकि उस दिन रिजल्ट आने वाला था. तो बट क्योंकि रिजल्ट आ नहीं रहा था कोई टेक्निकल ग्लिच की वजह से,
I received the message from CLAT Consortium कि आपकी AIR 116 है और आपको हैदराबाद अलॉट हुआ है ना सर. तो उस टाइम तो थोड़ा मुझे लगा कि शायद मैं एक्सपेक्ट कर रही थी 100 के अंडर रैंक, बट ठीक है 116 आई तो आई वाज लाइक वैसे ही नालसारी मिल रहा था 100 के अंडर. बट ये थोड़ा सा बिटर स्वीट हो गया था उस टाइम कि अब भोपाल छोड़ के जाना पड़ेगा, पहले कभी गए नहीं थे भोपाल से बाहर ऐसे. और तो इतना उस टाइम क्लैट देते टाइम भी सोचा नहीं था कि कॉलेज अलॉट हो जाएगा तो जाना पड़ेगा, बट जब फाइनली मैसेज आया कि यू हैव टू गो टू हैदराबाद तो उस टाइम में थोड़ा ऐसा हो गया था कि अब घर छोड़ के जाएंगे. बट एट द सेम टाइम एक्साइटमेंट भी काफी थी कि नए लोगों से मिलेंगे, सब कुछ एक्साइटिंग होगा. तो थोड़ा सा था उस टाइम कॉम्प्रिहेंड नहीं कर पा रहे थे कैसा फील करे वो. तो जब पेमेंट्स वगैरह हो गई, फाइनली टिकट्स बुक हो गए, तो उसके बाद जब कॉलेज गए तो तब थोड़ा सा लगा ठीक है अब आ गए, अब ऐसे ही होने वाला है, घर से दूर रहना पड़ेगा. तो वो थोड़ा सा फीलिंग रहता है कि जब आपको बाहर जाना पड़ता है कि जैसे NLIU भोपाल यहाँ से मेरे घर के काफी पास था, तो व्हेन आई वाज लाइक प्रिपेयरिंग फॉर क्लैट तो मेरा ड्रीम कॉलेज NLIU भोपाल था कि घर से पास है, अच्छा है, बढ़िया है, मिल जाएगा. बट फिर प्रेफरेंस में मैंने नालसार को ऊपर रखा था, फिर अकॉर्डिंगली मिल गया. बट ठीक है, आई फील गुड कि नालसार बढ़िया है. एंड हाउ डिड योर पेरेंट्स रिएक्ट व्हेन दे केम टू नो कि अब इतनी अच्छी रैंक आई है एंड एट द सेम टाइम लेकिन नालसार हैदराबाद जाना पड़ेगा? वो काफी सेंटिमेंटल हो गए थे, सब सब घर में ऐसे थे कि अब दूर जाएगी, तो खुश तो थे ही बट थोड़ा सा उनको भी ऐसे लग रहा था कि अब कैसे रहेंगे. तो थोड़ा सा था बट ठीक है, टाइम के साथ मैनेज हो गया था. एंड उसके बाद जब आपने वो रैंक आने के बाद व्हेन यू विद द बेनिफिट ऑफ हिंडसाइट जब आप अपने टॉप ईयर को देखते हैं तो व्हाट डू यू फील अबाउट इट? उस दिन कैसी फीलिंग आ रही थी? डिड इट फील लाइक अब सब अच्छा हो गया, मतलब इट वाज वर्थ इट? व्हाट डू यू फील? Completely throughout the every single day of my drop year felt like it was worth it, even though I hadn't written CLAT before that time. But the day I took a drop, every day felt like it was worth it because I was putting equally efforts. So मुझे पता था कि ठीक है अभी इस बार efforts डाल रहे तो अच्छा होगा, कैसा भी कितनी भी technical glitch हो जाए. तो ये था कि drop year was very very insightful for me in every single way. तो कभी भी मुझे ऐसा रिग्रेट तो नहीं हुआ. आई थिंक इट ऑल्सो डिपेंड्स कि आप कितने डिटरमिंड हो किसी चीज के लिए और फिर उसके बाद आपको कितना मोटिवेशन मिल रहा है आप आउटसाइड योरसेल्फ आल्सो. तो वो सारे फैक्टर्स मिलके मेरा ड्रॉप ईयर तो काफी अच्छा रहा, आई वुड से कि मतलब अभी तक का बेस्ट ईयर रहा है मेरे लिए ड्रॉप ईयर. ओके, थैंक यू सो मच निमिषा. बट जस्ट लास्ट क्वेश्चन फॉर यू, आपने इस पूरी कॉन्वर्जेशन में एक पॉइंट मेंशन करा एंड आई एम श्योर अ लॉट ऑफ अस हैव वंडर्ड अबाउट इट. यू टोल्ड अस कि यू वर आल्सो कॉन्स्टेंटली रीडिंग अ लॉट ऑफ बुक्स ड्यूरिंग योर ड्रॉप ईयर. तो अगर इफ यू कैन रिकमेंड अस सम ऑफ द बुक्स दैट यू वुड एक्सपेक्ट कि क्लैट एक्सपीरियंस अगर इसको पढ़ेंगे तो अच्छा होगा, समथिंग दैट यू थॉरली एंजॉयड या हेल्पफुल लगी, एनीथिंग दैट यू कैन रिकमेंड अस सम बुक्स. तो बुक्स पढ़ने का शौक मुझे बचपन से ही था. तो आई यूज टू रीड नॉवेल्स. तो नॉवेल्स तो क्लैट में ऐसे सोचते कुछ यूजफुल होती नहीं है, बट अगर हम एकेडमिक बुक की बात करें तो काफी सारी जैसे इंग्लिश के लिए मैंने वर्ड पार मेडीज यूज करी थी और लेनिन मार्टिन करी थी और भी बहुत सारी बुक्स थी जैसे जो सजेस्ट हम देखते थे टॉपर्स के इंटरव्यू से या फिर जो हमें सजेशन मिलती थी, तो वो सारी तो अलग एकेडमी रहती थी. बट अपार्ट फ्रॉम एकेडमिक नॉवेल्स मुझे पढ़ना काफी पसंद था. तो उस टाइम जैसे मैंने पढ़ी थी 1000 Splendid Suns, तो आज जो हम अफगानिस्तान में देख रहे हैं तो उस टाइम मैंने पहले पढ़ी थी, तो मैं काफी रिलेट कर पाती हूँ वुमेन की सफरिंग को. तो कई ऐसे फैक्टर्स जो जाते हैं जो हमें बुक से पता चलते, क्योंकि अफगानिस्तान में जो भी चल रहा है वो एक्सेस तो हमें नहीं पता चल पाएगा, मीडिया कितनी बता पाएगी. बुक के थ्रू थोड़ा वाइकेरियसली उनका सफरिंग देख पाते हैं, तो ऐसा हो जाता है कि बुक्स कई बार हमको उस जगह पे ले जा पाती जहाँ हम फिजिकली नहीं जा पाते. तो आई थिंक बुक्स तो सबको पढ़नी चाहिए, बुक से बेटर बेस्ट फ्रेंड और आपका कोई नहीं हो सकता देखा जाए मेरे लिए. तो ये ओके. So guys, yes, and that's a very pertinent suggestion. Khalid Husseini is a native of Afghanistan. He's a US-based author right now. And all of his stories are very profound, very empathetic, or most of them are set in Afghanistan. So Afghanistan mein Taliban rule kaisa ho sakta hai? If you really want to get an insight into it, jo hum class mein padhte hai, wo to hai current affairs ke point of view se kaun क्या हो रहा है, क्या बैकग्राउंड है, लेकिन अगर उसके ह्यूमन एंगल को आपको समझना है तो डेफिनेटली व्हाट निमिषा सजेस्ट, खालिद हुसैनी 1000 Splendid Sun कैन बी अ ग्रेट ग्रेट रीड. वहां पे आपको समझ में आएगा कि व्हाट एग्जैक्टली वाज तालिबान डूइंग टू द वुमेन, तालिबान डूइंग टू द अफगान पीपल, एंड यू विल आल्सो गेट टू सी इट फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ अ वुमेन.
कि उसके मन में क्या चल रहा था, उसके दिमाग में क्या चल रहा था उस समय जब when she was going through everything that Afghanistan was imposing on it. और जब हम ये बुक्स पढ़ते हैं तो we get a comprehensive understanding of all the issues around us and we actually get curious. तो ये तालिबान का issue था, I'm sure 2022 तक relevant रहने वाला है. अभी it's a major news of the world. आपको 22 में भी काम आएगा. तो yes, a thousand splendid sun can be a beautiful book. इससे ना सिर्फ आपको उसके आसपास की चीजें पता चलेगी बट आपको जनरली अफगानिस्तान इशू के बारे में क्यूरियोसिटी होगी. इन एवरीथिंग दैट यू रीड अबाउट अफगानिस्तान देयर अपॉन आप ज्यादा समय तक उसको शायद रिटेन कर पाओगे. तो थैंक यू फॉर गिविंग अस दैट ब्यूटीफुल सजेशन निमिषा एंड थैंक यू सो मच फॉर दिस ब्यूटीफुल इंटरव्यू. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच.